टॉपिक है bruxism, also called bruxonia night grinding। ठीक है। It is the habitual grinding of teeth either during sleeping or as unconscious habit during working hour। It includes both clenching and tapping movements of teeth। It can be seen in trailer watchmaker। इटियोलॉजी की बात करेंगे तो इसमें पहला हो जाएगा लोकल फैक्टर्स, माइल्ड ऑक्लूजल डिस्टर्बेंस, unconscious attempt to keep maximum teeth in contact। दूसरा साइकोलॉजिकल फैक्टर्स, a person suffering from fear and rejections इसके बाद तीसरा हो जाएगा सिस्टेमिक फैक्टर्स। सिस्टेमिक फैक्टर में हो जाएगा पहला जीआईटी डिस्टर्बेंस। जीआईटी डिस्टर्बेंस के कारण भी ब्रुक्सिज्म दिखता है। ठीक है। उसके बाद न्यूट्रिशनल डिफिशियंसी, न्यूट्रिशनल डिफिशियंसी में भी ब्रुक्सिज्म दिखता है। ठीक है। एलर्जी, किसी प्रकार का एलर्जी होगा उसमें भी ये दिखेगा। इंडोक्राइनल डिस्टर्बेंस, उसके बाद बात करेंगे चौथा फैक्टर होगा ऑक्यूपेशनल फैक्टर्स। ऑक्यूपेशनल फैक्टर में एथलेटिक इंगेज इन फिजिकल एक्सरसाइज, और ये दिखेगा, हमने पहले ही बात कर रखा है वॉच मेकर एंड ट्रेलर्स में, मतलब ऑक्यूपेशनली भी ये दिखता है। ठीक है। उसके बाद क्लिनिकल फीचर में इफ़ेक्ट्स ऑन टीथ, टीथ का मॉर्फोलॉजी, जैसे इनामल घिस जाएगा। दूसरा हो जाएगा इफ़ेक्ट ऑन पेरिडोन्सियम। ठीक है। तीसरा इफ़ेक्ट्स ऑन मैस्टिकेटरी मसल्स। चौथा इफेक्ट्स ऑन टीएमजे, हेड एंड फेशियल पेन। बिहेवियरल इफेक्ट भी दिखेंगे। उसके बाद हम ट्रीटमेंट का बात करेंगे तो ट्रीटमेंट में हो जाएगा साइकोलॉजिकल काउंसलिंग करेंगे। दूसरा हो जाएगा रिमूवेबल स्प्लिंट्स कैन बी यूज्ड व्हाइल स्लीपिंग। नाइट गार्ड यूज़ करते हैं हम। लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें फॉर मोर वीडियोज़।